वेलकम टू फायरिंग रेंज। ये फायरिंग रेंज है। फायरिंग का बेसिक नियम बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिए। आज कौन सा नियम आपको पालन करना है, इस पे आपको स्कोरिंग मार्क्स। वी हैव अ कंपटीशन। क्या ये कंपटीशन? आज आपको प्रैक्टिस के लिए नहीं लाए। कंपटीशन में आपको 5 राउंड मिलेगा। 5 में से कौन कितना मार्क्स स्कोर करता है। देयर आर 2 टाइप ऑफ टारगेट। एयर राइफल में हम 2 टाइप के टारगेट देखेंगे। ये जो आपको सामने दिख रहा है ये एयर राइफल टारगेट 10 मीटर। कितने मीटर का? 10। फायरिंग में सबसे बड़ी चीज होती है ग्रुपिंग। क्या होता है? ग्रुपिंग। अगर समझ लो ये पूरे टारगेट पे मेरी एक गोली नंबर 1 पे लगी तो बाकी के 4 गोली भी नंबर 1 पे होनी चाहिए। अगर यहाँ पे 3 गोली या 4 गोली लग गया, पांचवा मेरा मिड में लग रहा तो ये मेरा टारगेट शूट नहीं है, ये मेरा ग्रुपिंग बढ़ गया। मेरा ग्रुपिंग हो गया 5 सेंटीमीटर 6 सेंटीमीटर। मतलब जहां पे मारोगे झुंड में मारोगे, गुच्छे। उसको बोलते हैं ग्रुपिंग। Clear sir. Number 3 clear sir. Number 4 clear sir. 5 clear sir. Clear sir. Clear.